नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वती व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। एकविंश अध्याय। मैत्रेय मुनि पादे पड़ी विदुर कहे कर जोड़ी। विदुर उवाच बोइले शुण हे मैत्रेय मोहर प्रति तु सदय। से स्वयं भुव मनुवंश मो आगे कर हे प्रकाश। जार प्रशंसा साधु लोक करन्ति सदा अतिरेक। ब्रह्मार तहु जार तनु जे पूर्वे स्वयं भुव मनु। ताहार वंश ए जगते कि रूपे प्रसरिले केते। मैथुन मते कला प्रजा जे पुणी मनु वंशे राजा। से स्वयं भुव मनु सुत उत्तान पाद प्रिय व्रत। तेजे प्रचंड से विराजे सप्त द्वीपा मही भुंजे। जे मनते धर्म ए संसारे रखिले कह मुनि बरे। तार दुहिता अनुपम जाहार देवहूति नाम। कर्दम तार निज पति तार भुवने देवहूति। सेवा करई अनुव्रते जे धर्म पतिव्रता मते। स्वामी सुहागे सौभाग्ये मैथुन भावे रतिरंगे। ताहार गर्भे पुत्र केते जन्मिले कह मो अग्रते। ताहा श्रवणे इच्छा मोर कह सदये मुनिवर। मनु तनया जे आकुति ताहांकु रुचि प्रजापति। ब्रह्मज दक्ष प्रजापति से पूर्ण लभीण प्रसूति। सृष्टि सृजिले केउ भावे भो मुनि ताहा कह एबे। एमंत विदुरर वाणी मैत्रेय बोले ताहा शुणी। मैत्रेय उवाच कर्दमे राई वेद वर बोइले प्रजा सृष्टि कर। ब्रह्मार आज्ञा घेनी शिरे मिलिले सरस्वती तीरे। अति कठोर तप कला शुण हे जेते दिन गला। देवंक अयुत बरसे बसिला आत्मार विश्वासे। समाधि जोगरे कर्दम सेविले पुरुष उत्तम। तप समाधि क्रिया जोगे निश्चल भक्ति अनुरागे। तार समीपे हृषिकेश तत्क्षणे होइले प्रवेश। शुक्ल कमल माळ गळे बदन शोभित कुंडले। सबद ब्रह्म रूप धरि सते आदित्य नोहे सरी। लोचन पुंडरीक दळे सुंदर अलका कपोळे। निर्मल वस्त्र परिधान सुंदर मस्तक भूषण। किरीट कुंडल विराजे शंख कमल गदा साजे। चक्र विराजे दक्ष करे तेजेण दश दिग पुरे। अधरे स्मित हास्य जार विराजे अति मनोहर। स्मित बारिक चक्षु बेनी विराजे निज तेज घेनी। सुंदर हास्ये मन मोहे कोटि कंदर्प समनोहे। गरुड़ स्कंधे आहोरण अमूल्य रत्न विभूषण। भ्रुभंग रुचिर श्रीमुख देखन्ते हरे भव दुख। श्रीवत्स चिन्ह हृदय साजे कौस्तुभ मणिकंठ माझे। शुक्ल शरीर शून्य मार्गे जे रूप बहे सत्य जुगे। शून्य मंडले विष्णु देखी उठिला आसन उपेक्षी। बहु बरस तपश्रम देखन्ते गला मन भ्रम। रोमहरस कळेबर नयनु बहे अश्रुधार।
कर अंजलि देई माथे दंड प्रणाम भूमि गते। आनंदे प्राप्त मनोरथ अंतरे होई कृतकृत्य। श्रुति वचन मुखे कही बोलई विष्णु रूप चाहि। कर्दम उवाच भो नाथ तव दर्शन सफल कला मो नयन। जे रूप देखिबार अर्थे जोग साधन्ति मुनि सन्थे। भो नाथ तोहर चरण जीवर परम कारण। तो पाद पद्मनाभ करी भव सागरु जान्ति तरी। ए भाव छाड़ी जे संसारे विषय रस आश्रय करे। ताहार मुख्य आउ काहि संसारे नियत भ्रमई। नरके जान्ति सेहि मते से तोते पाइबे के मन्ते। सेहि प्रकारे मन मोर कल्पई विषया गोचर। तोर आदेशे सृष्टि धर्मे कल्पई गृहस्थ आश्रमे। जे गृह कामधेनु प्राय कुटुम्ब जन मन मोहे। तोर चरण कल्प द्रुम आश्रय लभिबि सर्व काम। तो अनुग्रहे मनु राजा कल्पिब ताहार तनुजा। मु पुनि सर्व प्राणी हिते जे मन्ते तो चरणागते। बलि निवेदि गृह धर्मे जे मन्ते रमिबि आश्रमे। तो पद बिनु चक्रधर सेविबि काहार पयर। तो पाद तापत्रय छत्र एकथा जगते विदित। तो रूप गुण अवतार निर्मल बहे सुधाधार। तेणे लोभित जार चित्त से नोहे काल चक्रे ग्रस्त। तो काल चक्रर महिमा के करी पारे गुण सीमा। जाहार ब्रह्म रूपी अक्ष भ्रमणे केवा करु लक्ष्य। तृतीय दश थर होई त्रिशतषष्टि पर्व जहि। अनंत पत्र सट नेमि त्रिनाभि जेहु व्यग्रगामी। ए रूपे धामे अविरते प्राणी आयुष हरे नित्ये। एमंत काल रूप जेहि तो भक्ते न पारई सेहि। तू एक रूपी छन्न देहा जगन्मोहिनी तोर माया। तेणे ए सृष्टि स्थिति अंत जे सने ऊर्णनाभिवत। कामी अकामी मन पूर्ण करे तो पाद कल्प द्रुम। तते जानन्ति जेते जीवे कर्मर भोग नाश तेबे। आपणे आपणा मायारु ए विश्व आवर्तित करु। तू ही सकल काम दाता निष्काम जन मुख्य दाता। एणु मो निष्ठा काम बळे नमई तो पाद कमळे। जेणु तू भक्ति मुक्ति दाता तो पादे नमु दुख हर्ता। भो नाथ तोहर महिमा के कही पारे गुण सीमा। मैत्रेय उवाच एमंत मुनि वाक्य शुणि गरुड स्कंधे चक्रपाणि। ज्योति स्वरूप शून्ये थाई कहन्ति मुनि मुख चाहि। भगवान उवाच शुणः प्रजापति सुत मुहि जानिली तोर चित्त। तू जेणु पूजी मो चरण कल्पिलु सृष्टिर कारण। जहि तोहर मन जोग पूर्वे करिछि ता संजोग। अवश्य ताहा करिबहि मो पूजा व्यर्थे न जाई। तू एबे सावधाने शुण कहिबा तहिर कारण। जे पूर्वे पद्मजोनि तनु सम्भूत स्वयंभुव मनु। जे प्रजापतिंकर पति जाहार सदाचार ख्याति। ए ब्रह्मा वर्ते राजा होई पाळई सप्तद्वीपा मही।
ସେହି ଧର୍ମଜ୍ଞ ମନୁ ତୋତେ ଆସିବେ ଦେଖିବା ନିମନ୍ତେ। ତାହାର ଶତରୂପା ନାରୀ ରୂପେ କମଳା ନୁହେଁ ସରି। ସେବେ ନିଜନେ ଏକ ରଥେ ତୋ ରୂପ ଦେଖିବାର ଅର୍ଥେ। ତୋହର ସମୀପେ ସାକ୍ଷାତେ ମିଳିବେ ବେନି ଦିନ ଅନ୍ତେ। ତାର ଦୁହିତା ଦେବହୂତି ରୂପେ ସମାନ ନୁହେଁ ରତି। ତାର ବୟସ ରୂପ ଗୁଣେ ଅପରେ କେ ଅଛି ପ୍ରମାଣେ। ତା ରୂପ ଅତି ମନୋହର ତୁ ତାହା ଅନୁରୂପେ ବର। ସେ କନ୍ୟା ସମର୍ପିବ ତୋତେ ଯେ ବିଧି ବିଧାନ ଉକତେ। ତୁ ମୋ ଚରଣେ ଚିତ୍ତ ଦେଇ ଯେତେ ବରଷ ତପଦାହି। ନିରତେ କଲୁ ଆତ୍ମଯୋଗ ଏବେ ବିଷୟ ଅନୁଭୋଗ। ମନୁ ଦୁହିତା ତୋର ସଙ୍ଗେ ନିରତେ ଭଜୁ ଅନୁରାଗେ। ସେ ତୋର ତୁଲେ କରି ଭାବ ନବୋଧା ଗର୍ଭ ପ୍ରସବିବ। ତୋହର ବୀର୍ଯ୍ୟ ଯେତେ କନ୍ୟା ଜନ୍ମିବେ ରୂପ ଗୁଣେ ଧନ୍ୟା। ତାହାଙ୍କ ଗର୍ଭେରୁ ସେ ଗଣ କଳ୍ପିବେ ବହୁତ ସନ୍ତାନ। ତୋହର ଗୁଣ ଅନୁପମ ହୋଇବେ ଅନୁମତ ନାମ। ତୁ ଯେ ମୋ ଆଜ୍ଞା ଶିରେ ଧରି ମତେ ତୁ ତୀର୍ଥ ପ୍ରାୟ କରି। ଅଶେଷ କର୍ମ ଫଳ ଦେଇ ମତେ ପାଇବୁ ତେଣୁ ତୁହି। ଅଶେଷ ଭୂତେ ତୋର ଦୟା ତତେ ନ ଲାଗୁ ବିଷ୍ଣୁ ମାୟା। ଆତ୍ମାରେ ଜଗତ ଆରୋପି ତୁ ଯେ ମୋହର ଭାବେ ବ୍ୟାପୀ। ଆତ୍ମା ସହିତେ ସର୍ବଭୂତ ମୋଠାରେ ହୋଇଛି ମିଳିତ। ତପ ସାଧିଲୁ ଚିରକାଳେ ଏ ଘୋର ସଂସାର ଉଲ୍ଲୋଳେ। ତୁ ମୋତେ ଆତ୍ମାରେ ଦେଖିବୁ ଜୀବନ ସଫଳ ଲଭିବୁ। ମୁଁ ପୁଣି ପଶି ତୋର ବୀର୍ଯ୍ୟେ ସ୍ୱଭାବେ ବିଷ୍ଣୁ ଅଂଶ ତେଜେ। ତୋହର କ୍ଷେତ୍ରେ ମୁଁ ସ୍ତମ୍ଭୂତ ହୋଇବି ଦେବହୂତି ସୁତ। ତତ୍ତ୍ୱ ସଂହିତା ପ୍ରଣୟନ କରିବି ହୋଇ ଅବତୀର୍ଣ୍ଣ। ମୈତ୍ରେୟ ଉବାଚ ଏମନ୍ତ କହି ମୁନି ଆଗେ ହରି ଚଳିଲେ ଶୂନ୍ୟ ମାର୍ଗେ। ଗମିଲେ ବିନ୍ଦୁ ସରୋବରୁ ନିର୍ମଳ ସରସ୍ୱତୀ ତୀରୁ। ସେ ନଦୀ ତୀରେ ପୁଷ୍ପବନେ ଗରୁଡ଼ ପକ୍ଷୀ ନାଦ ସ୍ୱନେ। ଭୃଙ୍ଗ ସମୂହେ ବାୟୁ ବହେ ଶୁଭଇ ସାମଗାନ ପ୍ରାୟେ। ଏମନ୍ତେ ଶୁଣ ହୋ ବିଦୁର ସେ ସ୍ୱୟଂଭୁବ ମନୁବର। ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଆଚ୍ଛାଦିତ ରଥେ ଆରୋହୀ ପାରିଷଦ ଯେତେ। ସଙ୍ଗତେ ଘେନି ଦେବହୂତି ଭୂମି ପର୍ଯ୍ୟଟନ କରନ୍ତି। ମିଳିଲେ କର୍ଦ୍ଦମ ଆଶ୍ରମେ ବିଷ୍ଣୁର କହିଥିବା ଦିନେ। ନିର୍ମଳ ସରସ୍ୱତୀ ତୀରେ ମିଳିଲେ ବିନ୍ଦୁ ସରୋବରେ। ଦେଖିଲେ କର୍ଦ୍ଦମ ଶରୀର ତପ ସାଧନେ କୃଶତର। ପୂର୍ବେ ଯେ ସରସ୍ୱତୀ କୂଳେ ବିଷ୍ଣୁ ମିଳିଲେ ଋଷି ମେଳେ। ଦେଖି ତାହାଙ୍କ ଭକ୍ତି ଭାବ ତନୁ ପୁଲକ ପଦ୍ମନାଭ। ସ୍ୱଭାବେ ଭକ୍ତ ଜନ ବନ୍ଧୁ ନୟନୁ ଅଶ୍ରୁ ଜଳ ବିନ୍ଦୁ। ପଡ଼ିଲା ସରସ୍ୱତୀ ନୀର ତେଣୁ ବୋଲାଇ ବିନ୍ଦୁସର। ସେବନ ସାମାନ୍ୟ ନୁହଁ ଯହିଁରେ ପ୍ରଭୁ ଭାବ ଗ୍ରାହୀ। କର୍ଦ୍ଦମ ପ୍ରତି ଦୟା କରି ପତିତ କଲେ ନେତ୍ର ବାରି। ପୁଣ୍ୟ ପବିତ୍ର ସୁଧା ଜଳ ସ୍ୱଭାବେ ନିର୍ମଳ ଶୀତଳ। ଯେ ପୁଣ୍ୟ ଜଳ ମୁନି ଗଣେ ସେବା କରନ୍ତି ଅନୁକ୍ଷଣେ। ପବିତ୍ର ଦ୍ରୁମଲତା ଘନେ ନାଦ କରନ୍ତି ପକ୍ଷୀ ଗଣେ। କ୍ରୀଡ଼ନ୍ତି ନାନା ବନ ଜୀବେ ଗଭୀର ଶୁଭେ ଭୃଙ୍ଗ ରବେ। ସକଳ ଋତୁ ଫଳ ନାହିଁ ପୁଷ୍ପ ପଲ୍ଲବ ବିରାଜଇ। ମତ୍ତ ମୟୂର ଯୂଥ ଯୂଥ କୋକିଳ ରାବ ସୁଲଳିତ।
प्रमत्त भ्रमरनी करे नाना प्रकारे क्रीडा करे। कदम्ब चंपक अशोक नागेको स्वर कुरुबक करंज पनस सन कुंद मंदार च्युत वन हंस सारस बकपंती जल कुकुटरा बदंती चकोर चक्र बाकवाणी अति गभीर परिमाणी गयल सल्लक कुंजर कुरंग हरिण सुकर बानर गोलांगुल साजे नकुल कस्तूरी विराजे से तीर्थ बरे आदि राजा रथे मिलिले महातेजा कलत्र दुहिता समेते प्रवेश हेला रत्न रथे देखिला मुनिंक बदन स्वभावे द्रुत हुतासन स्वभावे घोर तपतेजे सुंदर शरीर विराजे विष्णु जन्मिवे जा शरीरे सुंदर केतेक मातरे अमृत तुल्य विष्णु बाणी से मुनि कर्ण पथे शुणी रोम पुलक कळे बर नेत्रे आनंद अश्रुधार शिरे सुंदर सोहे जटा बसन चिराणिका छोटा से मुनि मलिन जे गात्र रत्न जे सने असंस्कृत एमंत देखि नृपमणि संगते निज पत्नी घेनी रथु तुरीते अवतरे मुनि समीपे दंडधारी मिलिले जोड़िबेनि पाणी पादे प्रणाम कले पुणी देखि उठिले मुनि बेगे आशीष कले मंत्र जोगे विष्णु आदेश गुणी मने आनंद उल्लोल लोचने पूजिले बसाई आसने कहन्ति अमृत वचने राजकुशल प्रश्नवाणी संतोषे पुच्छे विप्रमणि कर्दम उवाच तो आगमने नृपवर धन्य ए आश्रम मोहर तुम्भ भ्रमण ए जगते साधु जनक रक्षा अर्थे असाधु जन विनाशने निश्चले धर्मर स्थापने रवि शशांक अग्निजम इंद्र वरुण वात धर्म ए अष्ट दिगपाल तेज एणु क्षत्रिय अष्टभुज एणु तुम्भंकु नमस्कार तु धर्म मूर्ति नृपवर रथ आरोहित विहार असत जन गर्भहर घोर गर्जन धनुरवे उदंड संग्राम उत्सवे बेष्टित चतुरंग बळे कंपाई अवनी मंडले सूर्यर प्राय तेज धरी खेट खर्बट वनगिरी शत्रु विनाशे सावधानी क्षत्रिय धर्म ए प्रमाणे एहा न करी जेबे घरे सुख शयने निद्रा करे तेबे असतरी पुबल नासन्ति भुवन मंडल तथापि सुन हे राजन जे अर्थे तुम्भ आगमन तुम्भर प्रिय भाव बही सुहृद भावे करी बही एमंत कही राजा आगे कर्दम अति सौभाग्ये विष्णुर वचन सुमरी अधिक प्रिय भाव भारी से मुनि चरण पंकजे ब्राह्मण जगन्नाथ भजे इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां तृतीय स्कन्धे एकविंशोऽध्यायः।